मुझे एक बार भाई को कॉल कर रहा था उसको उसमें भाई के ये कुछ बता रहा था मैं कब देखो कब की है अभी सर शो मामा कम हियर कब की है हाँ दर्द नहीं हुई इसने खुद की है ये देखिए लुक नहीं आर्टिफिशियल है नहीं देखिए आर्टिफिशियल look what it's true it's real mama what is real ये देखिए तुमने पेसिंग करवानी है हाँ ये आगे का नोट किसने इधर आ मेरे पास यहाँ मेरे पास है मेरी दीदी भी है तुम भी हो ठीक है वो लिसन कर ये भाई के दोस्त लेके जाओ फिर हम एवरी वीक लेके आएंगे ठीक है ओके बेटा ये बैड है हमारे कारपेट की इसमें फाड़ देने सोफे भी फाड़ देने ठीक है Yeah, do you want to put it on our beds? Do you want us to go to sleep again, like properly? हाँ We'll go to sleep properly again? हाँ ठीक हो गया मेरे Majid? कारपेट भी फाड़ा देखो तुम छी कर दी भाई के बेड पे भी अब तक ये मैट्रेस पे की What is this? आपसे जो बेड पे आपसे था My knee is so nasty. वो लेटी नहीं अच्छा Lima sorry. 8:32. Yay! Yay! Bye. I'm joking love you baby कुछ नहीं ठीक है तुम मेरे उससे सबसे ज्यादा बिजी हो